देख रहे हैं खास बात। हर रोज की तरह खास बात के इस बुलेटिन में आप तमाम दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत। आप सभी दर्शकों को मकर संक्रांति की बहुत बहुत बधाई एक बार फिर से। आइए खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, लेकिन इससे पहले हर रोज की तरह नजर डाल लेते हैं खबरों की सुर्खियों पर। संशोधन करबें এবং উনি বলেছেন যে বিবি কলেজ ছাত্র সংঘর্ষ টিএমসিপি কে দুফুট আপসে ভিড়ে আসলে মানুষকে যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন সেটা আপনি রাখতে পারেন। নয় সালে মে স্থানীয় জনতা তথা হকার্স কা প্রদর্শন এক হকার কি পিটাই সে নারাজ মাফি নিয়ে স্কুলকে শান্তি দিতে হবে। আসানসোল আপনাকে স্বাগত জানাচ্ছি কিন্তু আর মে জিতেন্দ্র তিওয়ারি নাকি প্রেস মিট সাংসদ মেলে প্রসাদ নিশানা বাবুই জানিয়েছে কি বারবারই অনুষ্ঠান তাদেরকে আমন্ত্রণ জানানো হয় মেয়রকে মন্ত্রীকে। अभी हम दिखा रहे थे आपको सुर्खियां, सुर्खियों के बाद खबरों के विस्तार की तरफ आपको सीधे जोड़ते हैं। आसनसोल में चल रहा है सांसद मेला, इस सांसद मेले के जरिए लोगों को लाभ मिल रहा है केंद्रीय सरकार की योजनाओं का और काफी तादाद में लोग यहां उपस्थित हो रहे हैं और सरकारी योजनाओं का लाभ भी ले रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट। आसनसोल के लोको मैदान में चल रहे सांसद मेले में जनता की भारी भीड़ उमड़ रही है। लोग यहां केंद्र सरकार की विभिन्न परियोजनाओं का लाभ उठाने भारी संख्या में पहुंच रहे हैं। ज्ञात हो कि सांसद मेला प्रांगण से आधार कार्ड, पासपोर्ट, बैंक अकाउंट के काम भी किए जा रहे हैं। आसनसोल में चल रहे सांसद मेले को लेकर जहां एक और बीजेपी जो कार्यकर्तागण है और बाबुल सुप्रियो जो आसनसोल के सांसद भी हैं उनका रुख काफी सकारात्मक रहा है और काफी उत्साह है उनमें। वहीं दूसरी तरफ आसनसोल नगर निगम ने इसे लेकर हमेशा इसकी खिलाफत की है। आसनसोल नगर निगम की तरफ से इसका विरोध भी जताया गया था। इस मुद्दे को लेकर आपको बता दें कि आसनसोल नगर निगम के मेयर जितेंद्र तिवारी ने एक प्रेस मीट भी की। प्रेस मीट के दौरान उन्होंने कहा कि यह मेला बेमानी सी है, इससे आम लोगों को किसी तरह का कोई फायदा नहीं होगा। आइए देखते हैं। सांसद मेले के मद्देनजर मेयर जितेंद्र तिवारी ने एक प्रेस मीट की। सांसद मेले की कड़ी आलोचना करते हुए मेयर ने कहा कि सांसद मेले से जनता का कोई भला नहीं होने वाला। मेले के आयोजन से लोगों के टैक्स का पैसा बर्बाद किया जा रहा है और बेवजह जनता को कतार में खड़ा किया जा रहा है। गतकाल आसनसोले सांसद मेलार उद्बोधन হয়েছে। এবং আপনারা জানেন যে বিভিন্ন কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন মন্ত্রকের স্টল এখানে দেওয়া হয়েছে, তার সাথে সাথে আরবান ডেভেলপমেন্ট যে মিনিস্ট্রি তার স্টল এখানে দেওয়া হয়েছে। এবং আরবান ডেভেলপমেন্ট মিনিস্ট্রি যারা এসেছেন তাদের লজিস্টিক সাপোর্ট আসানসোল পৌর নিগম যেহেতু এটা আরবান ডেভেলপমেন্ট মিনিস্ট্রির অন্তর্গত আমরা ব্যবস্থা করে দিয়েছি সব। কিন্তু খুবই দুঃখ পেলাম যে এই যে মেলা হচ্ছে এটাতে আসানসোলের মেয়র হিসাবে, মেয়র যেই হোক না কেন, আমাকে ব্যক্তিগতভাবে ওনার পছন্দ হতে পারে নাও হতে পারে, আমাকে কখনো কাকা বলতে পারেন, কখন দাদু বলতে পারেন, যা বলুন বলুন, কোনো আমি কাকা হতেও রাজি আছি, দাদু হতেও রাজি আছি, কোনো অসুবিধা কিছু নেই। কিন্তু মেয়র তো লটারিতে না, যে ভোটের মাধ্যমে উনি সাংসদ হয়েছেন সে একই ভোটের মাধ্যমে মেয়র হয়েছে, সে মেয়রকে একটা আমন্ত্রণ জানানোর সৌজন্য উনি দেখাননি। এই কালচার কিন্তু মনে হচ্ছে না আসানসোলের সঙ্গে মানানসই হচ্ছে। আসানসোলে বইমেলা হয়েছে, কোনো সরকারি অনুষ্ঠান না, তবুও মাননীয় সাংসদকে আমন্ত্রণ জানানো হয়েছিল, কার্ডে তার নাম দেওয়া হয়েছিল, কমিটিতে তাকে রাখা হয়েছে। কিন্তু এই যে কালচার উনি স্টার্ট করলেন এটা মনে হচ্ছে না এটা ঠিক হচ্ছে এবং আগামী দিনে এটাকে উনি সংশোধন করবেন। এবং যে স্টলগুলো লাগানো হয়েছে গ্যাসের, যেটা বলা আছে গ্যাসের সিলিন্ডার দেওয়া হচ্ছে না, বলছে খালি ফর্ম জমা দিয়ে চলে যান এখানে, ওটা তো ডিলারের কাছে জমা দিলে, ডিলারের কাছে জমা দিলে মানুষ গিয়ে ধরতে পারবেন যে ভাই আমার গ্যাসটা কবে হবে, যারা নিয়ে যাচ্ছে তারা দিল্লি চলে যাবে, তাদেরকে পাওয়া যাবে না কবে গ্যাস পাওয়া যাবে না। এত তো ব্যাংকের স্টল লাগানো হচ্ছে, একটা ব্যাংকে মাত্র অ্যাকাউন্ট খোলা হচ্ছে, বাকি ব্যাংকগুলো তো খালি ইনফরমেশন দিচ্ছে আমার ব্যাংকে কি সুবিধা আছে না আছে, এইগুলো জানাবার জন্য জাস্ট ইনফরমেটিভ ওয়েতে এগুলো করা হচ্ছে। আধার কার্ডেও যদি নাম ত্রুটি সংশোধনের জন্য যদি আপনি যাবেন সেটা করা হচ্ছে না। তো এটা সরকারের এই যে পুরো ফান্ডিং এটা তো ভারতীয় জনতা পার্টি নিজস্ব পয়সা থেকে করছে না, বা বাবু সুপ্রিয় নিজের ওই যে গান গিয়ে যে পয়সা রোজগার করছেন সেখান থেকে করছেন না, আমাদের করের টাকা যে কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে আছে বিভিন্ন মন্ত্রকের কাছ থেকে টাকা খরচ করে এগুলো করা হচ্ছে, আমাদের পয়সায়
নয় ছয় করা হচ্ছে, আমাদের পয়সা, জনগণের পয়সা সাংসদ মেলা নামে নয় ছয় করা হচ্ছে, এটা ঠিক হচ্ছে না। এবং আলটিমেটলি এটাকে বিজেপির একটা মিটিং হিসাবে উনি প্রজেক্ট করার চেষ্টা করছেন জনগণের পয়সা নিয়ে। মেয়র নে আগে কাহা কি সাংসদ বাবুল সুপ্রিয় কো মেয়র জিতেন্দ্র তিওয়ারি সে কোই জাতি পরেশানি হো সকতি হ্যায়। মেয়র কো মেলে মে আমন্ত্রিত না করকে সাংসদ নে ব্যক্তি জিতেন্দ্র তিওয়ারি কা নহি বলকি আসানসোল কে মেয়র পদ কা অপমান কিয়া হ্যায়। খাস বাত আসানসোল। हमारे पास एक खबर आई है, बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। आसनसोल के बीवी कॉलेज में एक संघर्ष हुआ, यहाँ पे बहुत जल्दी यहाँ पे चुनाव भी होने जा रहा है और इस चुनाव को देखते हुए यहाँ अभी से काफी कश्मकश शुरू हो गई है और काफी रस्साकशी का माहौल है और यहाँ पे एक संघर्ष भी हुआ। आइए दिखाते हैं आपको विस्तार से। आसनसोल के बीवी कॉलेज में छात्रों के बीच हुई मारपीट में एक छात्र की जमकर पिटाई की गयी। बताया जा रहा है कि टीएमसीपी के दो गुटों के बीच हुई इस संघर्ष का ये नतीजा है। हमी त्रिमूल छात्र परिषद बैनर लगा चिलाम कॉलेजर प्रिंसिपल ऑफिसर का चे वो खाने ऐसे तीन जन आमा के जिगेश कर चे कितने न तोर नाम दानिश दानिश आजी तू इलेक्शन लोड जिस बस बोले चार्ज करे दिलो के मेरे चे इटा चेटा हमी जानी ना किंतु तीन जनों चिलो मोटरसाइकिल ना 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 মানে এসেছিল কোন দলের তোমরা কিছু কোন জানে এটা জানি না কে কোন দলে কোন কি আছে কিন্তু जानकारी के मुताबिक टीएमसीपी के नेता दानिश अजीज पर पार्टी का झंडा लगाते समय कुछ बाहरी लड़कों ने हमला बोल दिया। मामले की शिकायत दक्षिण थाने में की गई है। खास बात आसनसोल। इसके बाद लेंगे एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, छोटे से ब्रेक के बाद होंगे फॉरेन हाजिर, देखते रहिए खास बात। फ्लाईओवर हो या ब्रिज, मकान हो या डैम, मजबूत ढलाई का पहला नाम बर्नपुर सीमेंट। आपके लिए डबल बेनिफिट सीमेंट, ढलाई बेमिसाल, चले सालों साल, बर्नपुर सीमेंट एंड आईएसओ 9001 का। स्मार्ट ब्लेजर पुरुष परिधान एमन एक दुकान जेखने आपनी पे जावेन लेटेस्ट डिजाइनर सूट ब्लेजर वेस्ट कोट। हमारे यहाँ आपको मंडी फुल स्लीव हाफ स्लीव शर्ट आदि भी सुलभ कीमतों पर उपलब्ध होंगे। इसके अलावा डेनिम जॉगर टॉम जींस माउस कोट के साथ साथ सभी वैरायटी की टी शर्ट की रेंज भी आपका इंतजार कर रही है। स्मार्ट ब्लेजर एक इंटेग्रिटी रिक्रो एबिलिटी स्मैग ऑक्टेव ट्रायो ग्लेजर मतो वर्ल्ड फेमस ब्रांड एर मेंस एपरल एर विशाल कलेक्शन पावा जाए। दीपावली तक चुनिंदा आइटम्स पर 10% की छूट भी दी जाएगी, तो अपनी पर्सनैलिटी को एक मॉडर्न और अट्रैक्टिव लुक देने आज ही चले आइए। स्मार्ट ब्लेजर फर्स्ट फ्लोर गैलेक्सी मॉल शॉप नंबर 101। स्मार्ट ब्लेजर बी स्मार्ट लुक स्मार्ट। कितना हसीन चेहरा कितनी प्यारी आंख, कितना हसीन चेहरा कितनी प्यारी आंख, कितनी प्यारी। जी हाँ, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी का वो खास इंसान भी आपके बारे में भी यही महसूस करे तो आज ही चले आइए रितु राज ब्यूटी पार्लर। वी आर नॉट जस्ट एनी अदर ब्यूटी पार्लर, वी आर द एक्सपर्ट इन मेकअप हेयर एंड स्किन। एखाने आपनी पाबेन नानान धरनेर मेकअप जेमन ब्राइडल प्री ब्राइडल पार्टी मेकअप रेन डांस मेकअप फुल एंड ग्लॉसी मेकअप। एक्सपर्ट हेयर स्टाइलिश डू ऑल द काइंड ऑफ हेयर ट्रीटमेंट लाइक हेयर स्टाइलिंग हेयर रिबॉन्डिंग हेयर स्पा एंड कलर एंड हेयर कट्स एंड ट्रीटमेंट। हम आपकी त्वचा का भी खास ख्याल रखते हैं, मशीन या मशीन के बिना फेशियल बॉडी पॉलिशिंग एंड नेल आर्ट वैक्सिंग मैनिक्योर पेडिक्योर जैसे तरीकों से आपके खूबसूरती में चार चांद लगाए जाते हैं। सो इफ यू वॉन्ट टू गेट दैट रैविशिंग एंड मिसमराइजिंग लुक, रितु राज ब्यूटी पार्लर इज द प्लेस टू कम। रितु राज ब्यूटी पार्लर फर्स्ट फ्लोर स्वागता अपार्टमेंट लोअर चेली जंगल नियर शताब्दी पार्क अपोजिट हाजरा स्वीट्स। कॉन्टैक्ट 9002871256 अथवा 7602942356। रितु राज ब्यूटी पार्लर वेर यू गेट अ हेवनली लुक। डॉक्टर कमाल का घर जो भी देखता देखता रह जाता, दीवारों की खूबसूरती देखकर हर कोई कहता कमाल का है डॉक्टर कमाल का घर।
इसका राज जानना चाहेंगे आप? इसका राज है लॉफ्टी पेंट्स। यह किसी साधारण पेंट से कहीं ज्यादा बेहतर है। विशाल रेंज, बेजोड़ क्वालिटी। सपनों को दीजिए नया रंग लॉफ्टी पेंट्स के संग। मेक्स योर होम अ पैराडाइज, लॉफ्टी पेंट्स। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत। आपको बता दें कि आसनसोल के उत्तरांचल में यानी आसनसोल के रेतपाल इलाके में एक हॉकर की पिटाई कर दी गई और यह मामला काफी दूर पकड़ता जा रहा है। इसे लेकर बहुत तरह की बातें भी हो रही हैं। आपको विस्तार से बता दें इस रिपोर्ट में क्या रहा मामला। शुक्रवार को स्थानीय बाशिंदों तथा हॉकरों ने आसनसोल नॉर्थ पुलिस थाना के समक्ष जमकर विक्षोभ प्रदर्शन किया। इनका आरोप है कि कुछ टीएमसी कार्यकर्ताओं ने हॉकर सिंटू वर्मा की जमकर पिटाई कर दी। पीड़ित को अस्पताल में दाखिल कराना पड़ा। केस वापस कीजिए, अलग तो बंदूक से सबको मार देंगे जान से। कौन बोला है आपको? संजय पासवान। कौन है संजय पासवान? बोला कि आरका डांगल का था। पार्टी से टीएमसी का पार्टी से ब्लॉक का नेता है। ब्लॉक का नेता आज घर में घुस के उसका आदमी घुस के मारा है। कल बीजेपी के आदमी घुस के मारेगा, ये कोई कहाँ का नियम अनुसार है? सुपारी लेता लेता मार। गरीब है तो उसका इज्जत नहीं है, ये सब अच्छा बात है। बोलिए थाना के अंदर क्या चीज बोला? बड़ा थाना के अंदर क्या बोलेगा? बड़ा बाबू लोग नोट खाया है, बोलेगा क्या? अरे नोट বলেন কি আমরা তো পুলিশ কেস করে দিয়েছি, এফআইআর করে দিয়েছি, এবার আমাকে কিছু সময় দিন, আমি নিজের যে কাজ পুলিশের কাজ আমি করছি, আমি একটা রেজাল্ট দিব। আমরা এটাই বলতে পারবো যেটা ন্যায্য কাজ ওটা পুলিশ করুক, আসামিদের অ্যারেস্ট করুক যেটা বাই প্রসেস হয়, আর যদি না হয় তাহলে কালকে আমরা একটা বড় আন্দোলনে নামবো। विक्षोभकारी आरोपी की गिरफ्तारी की मांग पर प्रदर्शन कर रहे थे। खास बात आसनसोल। और अगली खबर मकर संक्रांति से जुड़ी रही। आपको बता दें कि मकर संक्रांति के मौके पर आसनसोल नगर निगम की ओर से जरूरतमंद लोगों में कंबल वितरित किए गए। जीटी रोड के किनारे बने महावीर स्थान मंदिर में मकर संक्रांति के अवसर पर शनिवार को कंबल वितरित किए गए। इसका दुर्भाग्य है कि इस देश में सबसे ज्यादा राजनीति मंदिर मस्जिद को लेकर ही होती है। जो बात मैं कहना चाह रहा था कि चाहे कोई कुछ भी करे, चाहे कोई कांग्रेस करे, सीपीएम करे, बीजेपी करे, टीएमसी करे, आरएसएस करे, बजरंग दल करे, मुस्लिम लीग करे, जो जिसको जो करना है करे, लेकिन आसनसोल के मेयर के नाते मेरी ये केवल एक इच्छा है कि आप जो कुछ भी कीजिए आसनसोल को प्यार कीजिए, बस और कुछ नहीं चाहिए। यदि आप आसनसोल को प्यार करते हैं तो आसनसोल कॉरपोरेशन हमेशा आपके साथ है, आपको सम्मान करेगा। और यदि आप आसनसोल को प्यार नहीं करते तो चाहे आप कितने भी ऊंचे व्यक्ति क्यों न हो, आपसे हम लोगों का कोई संपर्क नहीं है, कोई नाता नहीं है। और आसनसोल को प्यार करने का मतलब होता है कि आसनसोल को और सुंदर बनाना, आसनसोल को और सुव्यवस्थित बनाना और व्यवस्था परिवर्तन करने में कभी कभी जो हमारे बड़े भैया कह रहे थे कभी कभी थोड़ी कड़ाई भी करनी पड़ती है। में हम लोग पढ़ते थे प्राइमरी स्कूल में। मेयर जितेंद्र तिवारी, चेयरमैन अमरनाथ चटर्जी, पार्षद उमा श्रॉफ, टीएमसी नेता रवि उल इस्लाम की मौजूदगी में सैकड़ों जरूरतमंदों में कंबल वितरित किए गए, साथ ही खिचड़ी भोग खिलाया गया। और फिलहाल एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, छोटे से ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे सांसद मेले की कुछ खास झलकियां। आसनसोल में इन दिनों सांसद मेला चल रहा है और इस मेले में केंद्रीय सरकार की योजनाओं से संबंधित स्टॉल्स लगाए गए हैं और लोगों को लाभान्वित करने की योजना चल रही है। आइए देखिए एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। क्या आप ग्रहों से परेशान हैं? क्या आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है?
क्या आपके हर काम में बाधा आ रही है? आपके समस्या के समाधान के लिए आइए विश्व बाबू की दुकान, जीटी रोड, आसनसोल। सिर्फ और सिर्फ ओरिजिनल और अच्छे रत्न ही काम करने की शक्ति रखते हैं। लेबोरेटरी में टेस्टेड ओरिजिनल गारंटी युक्त रत्नों के लिए आइए विश्व बाबू की दुकान, जीटी रोड, आसनसोल। हर रत्न हमारे लेबोरेटरी में टेस्ट होने के बाद ही आप तक पहुंचता है, जिससे आपको पूरा पूरा लाभ मिल सके। आप हमारे यहाँ कोई भी रत्न टेस्ट भी करवा सकते हैं। हमारे यहाँ आपको मिलता है ब्राजील पन्ना, सिलोनी गोमेद, पिक पुखराज, नीला, टोपाज, कैटसाई और हर रत्न और उपरत्न। तो याद रखें, पिछले 40 वर्षों से विश्वास का नाम विश्व बाबू की दुकान, कृष्णा जेम्स, सिटी बस स्टैंड के सामने, जीटी रोड, आसनसोल। स्मार्ट ब्लेजर पुरुष परिधान एमन एक दुकान जेखने आपनी पे जाबेन लेटेस्ट डिजाइनर सूट, ब्लेजर, वेस्टकोट। हमारे यहाँ आपको मंडी फुल स्लीव, हाफ स्लीव, शर्ट आदि भी सुलभ कीमतों पर उपलब्ध होंगे। इसके अलावा डेनिम, जॉगर, टॉम जींस, माउस कोट के साथ साथ सभी वैरायटी की टी शर्ट की रेंज भी आपका इंतजार कर रही है। स्मार्ट ब्लेजर एक इंटेग्रिटी, रिक्रो, एबिलिटी, स्मैग, ऑक्टेव, ट्रायो, ग्लेजर मतो वर्ल्ड फेमस ब्रांडेड मेंस अपैरल विशाल कलेक्शन पावा जाए। दीपावली तक चुनिंदा आइटम्स पर 10% की छूट भी दी जाएगी। तो अपनी पर्सनालिटी को एक मॉडर्न और अट्रैक्टिव लुक देने आज ही चले आइए। स्मार्ट ब्लेजर, फर्स्ट फ्लोर, गैलेक्सी मॉल, शॉप नंबर 101। स्मार्ट ब्लेजर, बी स्मार्ट, लुक स्मार्ट। कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, कितनी प्यारी। जी हाँ, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी का वो खास इंसान भी आपके बारे में भी यही महसूस करे, तो आज ही चले आइए रितु राज ब्यूटी पार्लर। वी आर नॉट जस्ट एनी अदर ब्यूटी पार्लर, वी आर द एक्सपर्ट इन मेकअप, हेयर एंड स्किन। एखाने आपनी पाबेन नानान धरनेर मेकअप, जेमन ब्राइडल, प्री ब्राइडल, पार्टी मेकअप, रेन डांस मेकअप, फुल एंड ग्लॉसी मेकअप। एक्सपर्ट हेयर स्टाइलिश डू ऑल द काइंड ऑफ हेयर ट्रीटमेंट लाइक हेयर स्टाइलिंग, हेयर रिबॉन्डिंग, हेयर स्पा एंड कलर एंड हेयर कट एंड ट्रीटमेंट। हम आपकी त्वचा का भी खास ख्याल रखते हैं, मशीन या मशीन के बिना फेशियल, बॉडी पॉलिशिंग एंड नेल आर्ट, वैक्सिंग, मैनिक्योर, पेडिक्योर जैसे तरीकों से आपके खूबसूरती में चार चांद लगाए जाते हैं। सो इफ यू वॉन्ट टू गेट दैट रैविशिंग एंड मिसमराइजिंग लुक, रितु राज ब्यूटी पार्लर इज द प्लेस टू कम। रितु राज ब्यूटी पार्लर, फर्स्ट फ्लोर, स्वागता अपार्टमेंट, लोअर चेली डंगा, नियर शताब्दी पार्क, अपोजिट हाजरा स्वीट्स। कॉन्टैक्ट 9002871256 अथवा 7602942356। रितु राज ब्यूटी पार्लर, वेर यू गेट अ हेवनली लुक। डॉक्टर कमाल का घर जो भी देखता देखता रह जाता। दीवारों की खूबसूरती देखकर हर कोई कहता, कमाल का है डॉक्टर कमाल का घर। इसका राज जानना चाहेंगे आप? इसका राज है लॉफ्टी पेंट्स। यह किसी साधारण पेंट से कहीं ज्यादा बेहतर है। विशाल रेंज, बेजोड़ क्वालिटी। सपनों को दीजिए नया रंग लॉफ्टी पेंट्स के संग। मेक्स योर होम अ पैराडाइज, लॉफ्टी पेंट्स। छोटे से ब्रेक के बाद एक बार फिर से जोड़ेंगे आपको खबरों के साथ। लिए चलते हैं आपको खबरों पर। आपको बता दें कि आसनसोल में सांसद मेला चल रहा है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद आखिरकार यहाँ सांसद मेला हुआ और इस सांसद मेले में कई तरह के स्टॉल्स लगाए गए हैं और केंद्रीय सरकार की जो योजनाएं हैं जिससे लोग लाभान्वित हो सकते हैं उससे संबंधित स्टॉल्स लगाए गए हैं और लोगों को जानकारियां दी जा रही हैं इससे संबंधित। आइए आपको दिखाते हैं खास रिपोर्ट।
काफी कश्मकश तथा जद्दोजहद के बाद आसनसोल के लोको मैदान में सांसद मेला शुरू हो ही गया। यहाँ कई स्टॉल लगाए गए हैं जिनमें आम जनता तक केंद्र सरकार की विभिन्न परियोजनाओं का लाभ पहुंचाया जा रहा है। इनमें जनधन, आधार कार्ड, पासपोर्ट बनाने जैसी सुविधाएं प्रमुख हैं। मेला प्रांगण में मौजूद सांसद बाबुल सुप्रियो ने भी जनता से केंद्र सरकार की परियोजनाओं का लाभ उठाने की अपील की। खास बात आसनसोल। और आइए अब आपको बताते हैं कि इस सांसद मेले को लेकर लोगों में कितने लोग सकारात्मक है, कितने लोगों में नकारात्मकता है, क्योंकि इसे लेकर काफी विवाद भी हो गया था। आसनसोल नगर निगम ने इसे लेकर खिलाफत भी की थी और आखिरकार हाई कोर्ट के आदेश के बाद यहां आसनसोल में सांसद मेला हुआ। सांसद मेले में हमारे संवाददाता ने वहां पहुंचकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं से बातचीत की और मेला से लाभान्वित होने आए लोगों से भी हमने बातचीत की और जानते हैं उनकी क्या राय। अभी हमारे साथ है संतोष सिंह जी जामुरिया के सत्तावन भाजपा नेता। संतोष जी, ये सांसद मेरे यहाँ पर पहली बार हो रहा है, इस बारे में आपको क्या कहना? जन आंदोलन के तौर पर यह प्रयास कर रहा है जनता को जागरूकता लाने के लिए, जो कि बहुत बड़ी पूरे भारतवर्ष में पहली बार एक किसी का सोच है, जो हमारे बाबू सुप्रियो जो मान्य सांसद बाबू सुप्रियो जी का देन, उनकी सोच के लिए धन्यवाद। और दूसरा प्रचार के लिए जो हमारे लोग इस मेला को तोड़ने के और भंग करने के जिन्होंने कोशिश, उनको भी धन्यवाद देंगे कि उनसे हमसे हमारी बाबू सुप्रियो का गाड़ी ढूंक रहा था, तो इधर भेंट का लग रहा था, भेंट बाबू सुप्रियो ने दूसरा गाड़ी सुखाया, इधर आ रहे थे हम लोग, इनका ये जो मेला है मेन सरकार आपके द्वारा आपके सरकार, इसमें किसी पार्टी का सरकार नहीं। हाँ कार्यकर्ता है उनके द्वारा हम प्रत्येक लोगों को जिनको सुविधा नहीं मिल रही है उनके तक सुविधा पहुंचाने के प्रयास कर रहे हैं निरंतर और आगे भी चलती रहेगी। पानी की बात आपने कही, इसके अलावा और कौन सी सुविधा है जनता तक पहुंचा रहे हैं आप? देखिए, बाबूलदा सांसद है आसनसोल के, मंत्री है पूरे देश का। बाबूलदा ने कलकत्ता में, आपने सुना होगा, जो मेट्रो का प्रकल्प फंस गया था उसको फिर चालू करके कंप्लीट करने का काम किया है। इस तरह से देश में बाबूलदा ने अनेक जगह मंत्रालय में काम किया है। अफसोस की बात है यहाँ की सरकार बाबुल सुप्रियो जी को काम नहीं करने दे रही है, उनको बाधा पहुँचाने का कोशिश किया जा रहा है। आपने देखा होगा इस मेला के परमिशन के लिए हम लोगों को हाई कोर्ट जाना पड़ा। आप जानते हैं विगत बड़े बड़े स्टारों का प्रोग्राम हुआ आसनसोल में, लोगों ने 5,000-2,500 टिकट लगाकर उस प्रोग्राम को देखा। आज बाबूलदा ने ऐसे कई आर्टिस्ट को बंबई से लाने की परियोजना बना डाली कि यहाँ की जनता उनको देख सके, उनको सुन सके, किंतु पश्चिम बंगाल की सरकार, आसनसोल म्युनिसिपैलिटी की व्यवस्था, यहाँ के मेयर उसमें इतना बाधा डाले कि हमारा आधा प्रोग्राम कट गया। यानी कि आप स्थानीय प्रशासन की इस दलील से सहमत नहीं है कि अगर यहाँ पे प्रोग्राम होता, प्रचार प्रोग्राम होता, भीड़ ज्यादा होती और परेशानी का सामना करना पड़ता, आप इस दलील से सहमत नहीं है? आप ये बात हमसे नहीं पूछिए, बहुत अच्छा सवाल हुआ आपका, ये दलील मैं नहीं दूंगा। यहाँ की जनता से पूछिए कि ये प्रोग्राम होता तो कैसा होता, आप बताइए, बोलिए कैसा होता है? जनता का 3 दिन का प्रोग्राम नहीं, 1 हफ्ता का प्रोग्राम था, 1 हफ्ता का प्रोग्राम। यहाँ की आसनसोल की जनता, बाबूलदा के संसदीय क्षेत्र की जनता काम चाहती है, ये नहीं करती है कि माँ माटी मानुष करके आप तबाह हो जाओ। ना माँ बचा, ना माटी बचा, ना मानुष बचा। मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास, और जान लीजिए आज के देश में, आज के डेट में भारतवर्ष नहीं पूरे विश्व में मोदी जी के लेवल का नेता नहीं है। लोग कहते हैं घर की मुट्ठी धार बराबर, भारतवर्ष के जो छोटे छोटे पॉलिटिशियन हैं जिनको शौक है कि हम भी एक भैया प्रधानमंत्री हो जाते, 11 दिन का ही हो जाए, 21 दिन का ही हो जाए, वो लोग मोदी जी का टंगरी खींचने में लगे हैं।
मोदी जी देश को रास्ते पर लाया है। मोदी जी के साथ जितने सांसद जुड़े हुए हैं, जो पार्टी जुड़ी हुई है, वो देश को विकास के पथ पर ले जाने के लिए तत्पर है। जो प्रशासन है, सांसद का जो प्रशासन है, वो जनता तक सीधे पहुंच रहा है। और इन्होंने कहा कि इसका लाभ भाजपा को मिलेगा कि नहीं, ये तो आने वाला वक्त और आसनसोल की जनता तय करेगी। हाँ, तो हम आसनसोल की जनता, हमको बोलने दीजिए। आपको भी हम बिहार आसनसोल रहते हैं और हम मानते हैं ममता बनर्जी, और हमेशा हम उसको मानेंगे। उसमें आप भी पूरा मत मानिएगा, आपके हम यहाँ आए हैं, ठीक है ना। हमारे लिए ममता बनर्जी है और हमारे लिए ममता बनर्जी रहेगा। इसमें कोई बुरा माने या गुस्सा माने, इसके लिए इसके गलत बात है, ठीक है। तो ये देखिए, तो ये तो देखिए, यहाँ पे जनता की बहुत सारी राय यहाँ पे निकल के आ रही है। हमको कॉर्पोरेशन नहीं लेना है, वो भी नहीं लेना है, यही है, नहीं लेना है। और यही है हमारे गणतंत्र का सबसे अनोखा पहलू कि यहाँ पे एक ही जगह पे बहुत सारे लोगों की राय सुनने को मिलती है। एक और राय लेते हैं जनता से। मैं तो मोदी जी को मानूंगा, क्योंकि उनके जैसा नेता आज तक 60 साल में कोई नहीं हुआ। वो नोटबंदी का जो बहुत बड़ा फैसला लिए हैं, वो बहुत ही अच्छा था। मैं हमेशा से सपोर्ट में हूँ और आगे भी रहूंगा हमेशा। बीजेपी जिंदाबाद। हर हर मोदी, हर हर मोदी। जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पे एक ही मैदान में बहुत सारे राय हमें देखने को मिली, और शायद यही हमारे गणतंत्र का सबसे अनोखा पहलू है कि यहाँ पे राय अलग अलग हो सकती है, लेकिन सबके मन में एक ही बात रहती है कि हमें इस देश का और इस अंचल का विकास करना है। कैमरामैन अनिल शर्मा के साथ मैं प्रियांशु बैनर्जी, साथ के लिए। अभी हमने आपको दिखाया कि आसनसोल में चल रहे सांसद मेले में काफी तादाद में लोग वहां पहुंच रहे हैं। लोगों की अपनी अपनी राय है। कुछ लोग आसनसोल नगर निगम को ठीक बता रहे हैं, जबकि कुछ लोग सांसद बाबुल सुप्रियो के पक्ष में अपना बयान दे रहे हैं। अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं लोगों के हैं। हमने इन लोगों से बातचीत की, अभी हमने आपको दिखाया, और इसके बाद हम लेंगे आपसे इजाजत। लेकिन एक बार फिर से आपको दिखाना चाहते हैं आज की खबरों की सुर्खियां। बीबी कॉलेज में बाद छात्र संघर्ष, टीएमसीपी के दो गुट आपस में भिड़े। नौथाने में स्थानीय जनता तथा हॉकर्स का प्रदर्शन, एक हॉकर की पिटाई से नाराज। और मेयर जितेंद्र तिवारी ने की प्रेस मीट, सांसद मेले पर साधा निशाना। अभी दिखा रहे थे आपको एक बार फिर से आज की खबरों की सुर्खियां, और इसके बाद हम लेंगे आपसे इजाजत इस वादे के साथ कि कल इसी वक्त इसी चैनल पर होगी फिर मुलाकात, क्योंकि आपसे करनी है खास बात। नमस्कार।